क्या तुमने कभी सोचा है कि हमारी हड्डियों में से ये चटकने की आवाजें कहाँ से आती हैं और ये पट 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 पटाखे क्यों फूटते हैं? तो देखो, हमारी हड्डियों में जॉइंट्स होते हैं और इन जॉइंट्स के बीच में एक चिपचिपा गाढ़ा सा लिक्विड भरा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं। इस लिक्विड का काम होता है कि ये हमारी हड्डियों में मूवमेंट को स्मूथ बनाए, फ्लेक्सिबिलिटी बनाए रखे और हड्डियों को आपस में टकराने से रोके। लेकिन जब हम फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं या हमारी हड्डियों को खींचते हैं तो इन जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड है वो भी खींचेगा और इसकी वजह से उस लिक्विड में एयर बबल बन जाते हैं। तो ये बबल बनकर जब फूटते हैं तभी ये पट पट की आवाजें आती हैं। कुछ लोग सोचते हैं कि हड्डियों को चटकाने से उन्हें अर्थराइटिस हो सकता है, हड्डियां कमजोर हो सकती हैं, लेकिन रियल में ऐसा कुछ भी नहीं है। तुम तो एकदम मस्त हड्डियां चटकाओ।